इसीलिए कहा जाता है कि प्लेन उड़ाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। दरअसल इस फ्लाइट 167 पैसेंजर्स को लेके टेक ऑफ करती है। टेक ऑफ करने के बाद कुछ देर तक तो सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन उसके बाद पायलट को प्लेन में कुछ तकनीकी खराबी महसूस होती है और आगे चलकर प्रॉब्लम इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि प्लेन को इमरजेंसी लैंडिंग करने की सिचुएशन आ जाती है। लेकिन जिस जगह पर प्लेन उड़ रहा था वहाँ से एयरपोर्ट की दूरी बहुत ज्यादा थी और वहाँ तक जाने के लिए प्लेन में फ्यूल ही नहीं था। इसीलिए पायलट ने इमरजेंसी लैंडिंग करने के लिए एक खेत को चुना और वो अपनी पूरी समझदारी का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही अच्छे तरीके से प्लेन को खेत में लैंड कर देता।